अजीत वैब टीवी समूह दर्शकों का स्वागत है। मैं हाँ जतेंद्र गद, मेरे नाल ने वनीत गोयल जी। असी आए हैं SDM दफ्तर के बाहर, जिथे अज आज़ाद पार्टी के सरदार सुरेंद्र सिंह कलसी और शिवसेना बाल ठाकरे के रमेश नैयर दोनों वालों संयुक्त तौर पर बटाले नूं जिला बनाने वास्ते SDM दफ्तर के बाहर एक रोष प्रदर्शन और धरना लगाया गया है। उन्हां दी मंग है कि बटाले नूं जल्दी तो जल्दी जिला बनाया जाए। करीब 25 साल की पहलां दी मंग उठी जिला बनाने की, हुण तक बटाले के लोग तरस रहे ने। इहदे विच दौरान कई जिले बनाए गए, हुणे ही सिर्फ मलेरकोटले नूं जिला बनाया गया है, जबकि बटाला जिहड़ा पूर्ण शर्तां पूरियां करता है पर फिर भी बटाले नूं नज़रअंदाज रख्या है। हुण इहनां दे नाल कुछ होर भी जथेबंदियां ने इहनां दा साथ दित्ता है। असीं हुण गल्लबात करांगे सुरेंद्र सिंह कलसी जी, जिहड़े 25 साल पुराने जिहड़े ये मंग जिहड़ी उठी दी सी ओह लै के चल रहे ने। ਕੰਸੀ ਸਾਹਿਬ, ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਕਈ ਆਈਆਂ ਕਈ ਗਈਆਂ, ਹਾਂਜੀ 25 ਸਾਲ ਬੀਤ ਗਏ ਆ, ਹਾਂਜੀ, ਬਟਾਲੇ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? ਬਟਾਲੇ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਟਾਲਾ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ 2 ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਤ੍ਰਿਪਤ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ, ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੁਖੀ ਰੰਧਾਵਾ ਅਤੇ ਕਾਦੀਆਂ ਹਲਕੇ ਦੇ ਫਤਿਹ ਜੰਗ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਵਿਧਾਇਕ ਨੇ ਅਤੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਲਾਡੀ ਜੋ ਹਲਕਾ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਗੋਬਿੰਦਪੁਰ ਤੋਂ ਉਹ ਵਿਧਾਇਕ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ 5 ਸਾਲ ਬੀਤ ਚਲੇ, 4.5 ਸਾਲ ਲੰਘ ਗਏ, ਅੱਜ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾ ਤਾਂ 2002 ਵਿਚਲੀ 5 ਸਾਲਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੂੰਹ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਬਟਾਲੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਣਾਉਣ ਦਾ, ਗੂੰਗੇ ਰਹੇ ਅਤੇ ਅੱਜ ਵੀ 4.5 ਸਾਲ ਬੀਤ ਗਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਬਟਾਲੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਜੋ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਵੀ ਬਟਾਲੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਣਾਓ। ਇਹ ਪੂਰੀਆਂ ਸ਼ਰਤਾਂ ਰੱਖਦਾ ਵਾ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਣਨ ਦੇ ਯੋਗ ਆ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਹ ਇੰਨੇ ਪਿੰਡ ਪੈਂਦੇ ਆ, ਇੰਨਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੈਗਾ, ਪਰ ਇਹ ਸਾਰੇ ਅੰਨੇ ਬੋਲੇ ਦੇ ਗੂੰਗੇ ਹੀ ਬਣੇ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਆ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਮਝਦਾ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਣਦੇਖੀ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਨਿੱਜੀ ਜਿਹੜੇ ਸਿਆਸੀ ਅਤੇ ਨਿੱਜੀ ਲਾਭ ਕਾਰਨ ਇਹ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਖੋਲ੍ਹਦੇ ਤਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਣਾ ਦੇ ਜਾਂ ਉਹਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਖੋਲ੍ਹ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਣਦੇਖੀ ਦੇ ਕਾਰਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਢਿੱਲ ਮੱਠ ਦੇ ਕਾਰਨ, ਗੂੰਗੇਪਨ ਦੇ ਕਾਰਨ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਅੰਨੇਪਨ ਦੇ ਕਾਰਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਟਾਲਿਆਂ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਲੋਕ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਇਸ ਕਾਰਨ ਇਹੋ ਹੀ ਘਾਟ ਕਾਰਨ ਆ ਸਾਡਾ ਬਟਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅਣਦੇਖਿਆ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਮੈਰਿਟ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸਮੇਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਆਪਾਂ 10 ਸਾਲਾ ਬਾਦਲ ਸਰਕਾਰ ਦੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਥੇਦਾਰ ਸੇਵਾ ਸਿੰਘ ਦੇਖ ਹਾਂ ਪੁਲਿਸ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਟਾਲਾ ਨਾਲ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੋਰ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਜਗਦੀਸ਼ ਸਾਹਨੀ ਸੀ ਹੋਰ ਸਾਰੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਬਟਾਲੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ। ਅਣਦੇਖਿਆ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ 10 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਬਟਾਲੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਕੋਈ ਮੂੰਹ ਨਹੀਂ ਖੋਲ੍ਹਿਆ, ਕੋਈ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਬਾਦਲ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਖਮਿਆਜਾ ਭੁਗਤਣਾ ਪਿਆ ਬਟਾਲੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਣਾਉਣ ਨਾ ਬਣਾਉਣ ਦਾ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਓਪਨਲੀ ਖੁੱਲ੍ਹੇਆਮ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ 30 ਜੂਨ ਤੱਕ ਬਟਾਲੇ ਨੂੰ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅਨਾਊਂਸ ਨਾ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਲੋਕ ਰਾਜ ਤਹਿਤ ਜੋ ਵੀ ਬਟਾਲਾ ਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਹੋਵੇਗਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਅਤੇ ਬਟਾਲੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਣਵਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਦਮ ਲਵਾਂਗੇ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਮੈਰਿਟ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ ਅਤੇ ਸਿਆਸੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ਾਂ ਨੂੰ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਗੱਲਾਂ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਜਾਣਦੀ ਆ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਓਪਨਲੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਰਜ਼ੀਆ ਸੁਲਤਾਨਾ ਦੇ ਬਾਰੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਰਜ਼ੀਆ ਸੁਲਤਾਨਾ ਦੀ ਇੱਕ ਮੁੱਠੀ ਭਰ ਸ਼ਹਿਰ ਕਸਬਾ ਜਿਹਦਾ 50,000 ਦੀ ਸ਼ਹਿਰੀ ਆਬਾਦੀ ਆ, ਚੁੱਪ ਚਪੀਤੇ ਚੋਰਾਂ ਵਾਂਗ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰਤਾ ਇੱਕ ਰਜ਼ੀਆ ਸੁਲਤਾਨਾ ਦੇ ਕਹਿਣ 'ਤੇ, ਚਲੋ ਅਤੇ ਬਟ ਜੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਚੋਰੀ ਛੱਪੀ ਚੋਰਾਂ ਵਾਂਗ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅਨਾਊਂਸ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਬਟਾਲੇ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰਦੇ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤ੍ਰਿਪਤ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਨੂੰ ਵੀ, ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੁਖੀ ਰੰਧਾਵਾ, ਫਤਿਹ ਜੰਗ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਅਤੇ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਲਾਡੀ ਵਿਧਾਇਕ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਰਾ ਬਟਾਲਾ ਵਾਸੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਣੇ ਨਿੱਜੀ ਅਤੇ ਸਿਆਸੀ ਅਸਰ ਔਰ ਸੂਕ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੀਆਂ ਆਪਣੇ ਲਾਲਚ ਛੱਡ ਦਿਓ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨਿੱਜੀ ਅਤੇ ਸਿਆਸੀ ਰਸੂਖ ਦੇ ਨਾਲ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਗੱਲ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਓ, ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਜਬੂਰ ਕਰ ਦਿਓ ਬਟਾਲੇ ਨੂੰ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਣਾਉਣ ਦਾ, 30 ਜੂਨ ਤੱਕ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰਵਾ ਦਿਓ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ
पंजाब कांग्रेस के प्रधान श्री सुनील जाखड़ साहब जिन्होंने आ दो तीन दिन होए आ पंजाब मंत्री मंडल की मीटिंग दे विच बटाला जिला बनाने वास्ते कैप्टन साहब तो मंग की आ उन्होंने कहा भी बनाओ। मैं उन्होंने कैप्टन सुनील जाखड़ साहब का बटाला वासियों वालों उन्होंने सारे का ही धन्यवाद करते हाँ तो मैं उन्होंने इस लए गए स्टैंड भी शलाघा करदा। तो ये भी गल इतने वर्णन योग है कि जी थी नगर निगम बनी है यह भी जाखड़ साहब दे उद्यम सदका ही बनी है नहीं तो यह भी नहीं बननी जाखड़ साहब ने बनाई है। तो जाखड़ साहब जे ती अज जिला बनवा देंगे तो आने वाला भविख सियासी भविख जो तो हित में होगा। बटाले नूं जिला बनाने वास्ते हुण वख वख पार्टियां भी जोर फड़ रहियां है क्योंकि पूर्ण जिला बनाने दीआं सारियां शर्तां पूरी कर रहा है बटाला। तो साढ़े नाल हुणे विजय तरेन जी सर्वशक्ति सेना संगठन के बटाला के प्रभारी ने इन्हां नाल गलबात करांगे। तरेन साहब ये जिहड़ा जिला क्यों नहीं चाहते मंत्री जे चाहते होंदे ते हुण तक जिला बनिया होना सी। दो बार टर्न हो गई है मुख्यमंत्री दोबारा आ गए ने पर बटाला नहीं जिला बना क्यों? जदों सारे मंत्री ये बनना चाहते भी बटाले च वड़ जाइए पर बटाले के काम भी तो कराउण बाहरों आके भी कहेगा भी मैं बटाले आ जा बटाले सब कुछ लभदा खोआ मलाइया सब कुछ लभदियाँ फिर बटाले नूं जिला क्यों नहीं बनाया जाता? कैप्टन साहब ना पहला गल करते हैं कि वेखो झूठे वादे तुसी करके सरकार बना ली श्री गुटका साहब नूं मत्थे ना ला के चुम के फिर तुसी कहा भी असी चार हफ्तों च नशा भी मुका देंगे असी अपने वह भी कर देंगे कई शर्तां तुसी साडे नाल पंजाब की जनता नाल झूठे खिलवाड़ करके तुसी अपने सरकार बना ली। सो असी तुहानूं ये बेनती करते हाँ कि बटाले नूं जिला बनाउण वास्ते साडे कलसी साहब ने 25 साल तो संघर्ष किया 25 साल हो गए ने इन्हां नूं संघर्ष च बैठे हाँ ते अज नौजवान पीढ़ी जिहड़ी है वह भी नाल इस बजुर्ग भरा दे लग गई है ते इह तो हुण बण के रहण जदों यूथ आ जाए नौजवान पीढ़ी नाल चल पे तो कोई ऐसा काम नहीं जिन्हों फतेह ना मिले तो यह फतेह का हंगारा अज मिल गया। ये समझ लो भी जिला बना के ही छड़ांगे साड़ी भावें जान जाए आन रहे शान रहे कुछ भी रहे ना रहे पर जिला जरूर बना के छड़ांगे ये असी आखिरी धैया अपने मन च धार लिया तो यह मत सोचण भी अं बह जाएंगे पंजा सत्तां दिनों बाद फिर लो इस तो वड्डा संघर्ष जो साडे मानयोग कलसी साहब नैयर साहब जो रणनीति अपनाउणगे इन्हां दे नाल मोढे नाल मोढा ला के अगली बारी 5-7 जथेबंदियां होर आउणगियां मेरी गल हो चुकी आ ते वेखो किदां कड़ाका पैंदा ते तुहानूं पाउणा ही पएगा कड़ाका। शिवसेना बाल ठाकरे दे रमेश नैयर जी, रमेश नैयर जी 4.5 साल बीत गए 6 महीने बकाया कहिंदे ने सरकार ने नज़रअंदाज किया क्या आस करते हो 6 महीने च कोई विजय प्राप्त होएगी बटाला नूं जिला बनाने की? मैं तुहाडे माध्यम नाल दसना चाहना विजय प्राप्त होएगी नहीं हर हालत में हो गई समझ लो क्योंकि इन्हां ने जिहड़ा मलेरकोटला नूं जिला बना के पंजाब दे मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने अपनी जिहड़ियां जड़ां खोद लईआं ने क्योंकि इन्हें सिर्फ मुसलमानां नूं खुश करना बेहतर समझिया हिंदुआ सिखा जोड़े ने धक्का किया जोड़ा बर्दाश्त तो बहर साढ़े लोगों से क्योंकि हिंदू सिख जोड़े आंजाब आबादी के लिहाज में बहुत ज़्यादा ने 95% तो करीब ने तो इन्होंने सिर्फ मुसलमान ने जिन्हें इतने पंजाब 1% भी नहीं हैगी उन्होंने खुश करने की खातर यह जरा मलेरकोटा जिला बनाया तो बटाले नहीं बन दिता हूँ तो अज जो जाखड़ साहब ने कल कैप्टन अमरिंदर सिंह खुद अपनी अपील मिले आ कि बटाले जिला बनाया जाए। मैं भी कुछ दिन पहले कलसी साहब नाल लैके बटाला श्री हरिमंदपुर के MLA सरदार बलविंदर सिंह लड़ी नूं मिलिया सी हुण मेरा प्रोग्राम जिहड़ा वा अगला सरदार तरपत जिंदर सिंह बाजवा नूं मिलण दा ते नाल ही अपना फतेह सिंह बाजवा नाल भी गलबात होई है टाइम दे देणगे शुक्रवार जे चंडीगढ़ तों आउंदे उस तों बाद आपां जाके उन्हां नूं मिलांगे क्योंकि असीं बटाला नूं जिला बनाउण लई हर हवेला हर बंदे दे दर ते जावांगे जितों सानूं आस आ। सर कई बार धरने रोस प्रदर्शन पुतले सड़े ने आत्मदाह दीआं धमकियां भी दित्तियां गईआं हुण की करना जेगा? तुहानूं शायद याद नहीं असीं 25 साल पहले मैडम उपल ने आत्मदाह की कोशिश की थी जो उस टाइम ही सानी साहब ने जो उस वक्त जी सरकार सी उन्होंने हाड़ी आश्वासन दिता ही चलो उस टाइम तो ATC बटाला लाया ही कि तुहानू बटाला जरा जिला छेती दे देंगे पर यह जी उस बाद सरकारां बदलदियां रहियां पर लेकिन बटालियां धक्का होता पठानकोट वर्गे शहर बन गए तरन तारण वर्गे बन गए पर बटाला पर अरक अं भी जिद फड़ी आ कि सानू भैं अपनी जाना देन दिनिया पैन गई नहीं जिला बनता फिर तो फिर आप जो साढ़े को होगा अं करा। हाँ जी रेखा जी की कहना चाहते हो?
कहना कि ये झूठी सरकार के बरखिलाफ तो बंदा हर बारी बोलता वा, हर गल ते हर गल ते लारे हर गल ते लारे, जो पब्लिक ने अगे आ के माड़ा कुछ शोर शराबा करना तो कम कर देना। यह थोड़ी ना सरकार की नीति होंगी, जो सरकार ने किसी ने पूछा ही नहीं कि तुहानू बनाने लगे सी ते हर वेरे मिठियां गोलियां देनियां किसी काम को अज तक सिरे चढ़ाए, जोड़े बच्चों कहते नौकरियां मिलनी जिन्ना के है उन्होंने तो इन्होंने खोह लीतिया वा। जे सड़कों पर जाओ तो सड़कों के हाल माड़े, जे इधर जाओ तो हाल माड़े, जे पढ़ाइया वाल जाओ हर एक चीज़ का मान लो कि एससी का या किसी चीज़ का भी कोई बच्चों की ऐसी पढ़ाइया उन्होंने भी इन्होंने सारा कटौती कर दी, तो वह भी नहीं मिलता पा। एंड तो हूँ आ गया जी जिले की गल, जिला हर वारी किन्नी वारी हो गया वा कि 20-25 साल हो गए कि जो भी धरने पर बैठो या कोई गल करो तो मीडिया थ्रू मीडिया भरावों का बहुत धन्यवाद आ क्योंकि साड़ी गल उतों तक पहुँचा देंगे, पर यह वा कि जितों पहुँचाते सुनने वाले के भी कान होने चाहिए ना, उन्होंने तो कान है ही नहीं इस चीज़ वाल कि असी कान सुन लीए किसी की गल। पर आ गल आ कि मीडिया भरावों वास्ते यह बेनती आ कि इदा का करो काम कि उन्होंने सुने माड़क साड़ी आवाज़ प्लीज़ उतों तक पहुँचा दो कि मतलब कि असं बोलते पे कि साड़ा जिला जो बनाना चाहिए जरूरी आ। झूठी सरकार तुम्हें क्या है दोबारा देखना चाहोगे? कभी नहीं जी, इन्होंने एक बार मिठिया गोलियां देतियां कि खा लो तो लोगों ने खा भी लीतियां, हर बार थोड़ी ना कोई बच्चे थोड़ी आ कि जो हर बार तो इन्होंने गल्लां मान जाएंगे। जिहड़ी झूठी सरकार ने सरकार कैप्टन सरकार नहीं होनी चाहिए, लारियां की जो झूठी सरकार होनी चाहिए जो जिला बन जाता तो फिर जी की पोजीशन होएगी? फिर तो उन्होंने तो चलो जो वादे किए एक वादा तो पूरा हो जाएगा तो बहुत वधिया गल आ क्योंकि है तो लारे है भी। मैं निर्मल डढवाल सर्वशक्ति दी उप पंजाब प्रधान जी, मैं कैप्टन सरकार वालों कहना चाहनी हाँ कि यह झूठी सरकार है, इन्होंने एक वादा भी पूरा नहीं किया, गुटका साहब की सहुं भी खाधी है, अजे तक जिला तक नहीं बनया, किन्ने प्रदर्शन किए किन्ने असी संघर्ष किए मतलब धरने भी लगाए है फिर भी नहीं सुनते पे है, कहन का मतलब कि ये क्यों यहोजा व्यवहार करन डे है अपने जिला गुरदासपुर नाल, बटाले ने क्यों नहीं जिला बनान डे है? मैं यही कहनी हाँ कि असी अपने वीरां नाल अपने भरावां नाल कंधे नाल कंधा मिला के खड़े है, असी जिला बना के छड़ांगे बटाले। आज़ाद पार्टी के प्रधान सुरेंद्र सिंह कलसी उन्होंने कहा है भी 4.5 साल गूंगी बोली अन्नी सरकार जी है जिन्हें 25 साल पुरानी जी सा बटाले की मंग है उन्होंने पूरा नहीं किया, तो जे पूरा ना किया तो आने वाले समय से अपना जोड़ा भुगतान अपनी जोड़ा है पंजाब जी हार का मूँह देख का ये खुद कारण हो गए। मैं विनीत गोयल के नाल जतेंद्र कद अजीत वैब टीवी। देश दुनिया दी ताज़ा खबरों के लिए हुणे प्ले स्टोर तो डाउनलोड करो पंजाब की आवाज़ अजीत न्यूज़ ऐप। हुण तुहाडा अपना अजीत हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के उत्ते उपलब्ध है। फेसबुक के उत्ते हुणे लाइक ते फॉलो करो अजीत दा ऑफिशियल पेज डेली अजीत, ते हाँ नाल ही दोस्तां नूं पेज लाइक करन दे लई इनवाइट करना ना भुलना। इन्ना ही नहीं हिंदी दे विच खबरां वास्ते लाइक ते फॉलो करो साडा फेसबुक पेज अजीत समाचार हिंदी। यूट्यूब दे उत्ते वीडियो खबरां देखण दे लई हुणे सबसक्राइब करो अजीत दा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अजीत वैब टीवी। तुहाडा अपना अजीत हुण ट्विटर ते इंस्टाग्राम दे उत्ते भी उपलब्ध है। ट्विटर दे उत्ते खबरां दे लई फॉलो करो डेली अजीत ते इंस्टाग्राम दे उत्ते खबरां दे नाल नाल वीडियो देखण दे लई फॉलो करो ब्लू टिक वाला साडा ऑफिशियल चैनल डेली अजीत। इन्ना ही नहीं अजीत दे वीडियो हुण तुसी एप्पल टीवी दे उत्ते भी वेख सकदे हो ते नाल ही अजीत अखबार दा डिजिटल एडिशन पढ़न दे लई डाउनलोड करो अजीत ई पेपर ऐप। तुहाडा अपना भरोसेयोग चैनल तुहाडी अपनी आवाज़ पंजाब दी आवाज़ अजीत।